हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबों का एक बार फिर से मेरे चैनल पे। आप देख रहे हैं मोटो ट्रैवल और मैं हूं अभिषेक। दोस्तों, ये एक टेक्निकल व्लॉग है और आज मैं एक प्रॉब्लम को सोल्यूशन लेकर के आया हूं। बेसिकली ये प्रॉब्लम थंडरबर्ड मोटरसाइकिल में है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि रिसेंटली मैं एक थंडरबर्ड परचेज़ किया हूं और इस थंडरबर्ड में फ्रंट से कुछ नॉइज़ आता है। तो आप में से बहुत सारे लोगों को ये नॉइज़ आता होगा। बेसिकली ये नॉइज़ कहाँ से आता है? फ्रंट से आता है और ये जब जर्क में जाती है गाड़ी तब ये खटाक खटाक कर कुछ नॉइज़ आता है। तो बहुत लोगों ने बहुत सारा कुछ बताया। तो एक्चुअली ये प्रॉब्लम जो कहाँ से आता है वो मैं आपको बताऊंगा और उसका सोल्यूशन भी इसी वीडियो में है। तो ज़रूर देखें इस वीडियो को एंड तक, जिनको भी ये प्रॉब्लम आता है। तो बेसिकली ये प्रॉब्लम आता है, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं, फ्रंट एंड से ही आता है। और ये जो रबड़ का ओरिंग या कह सकते हैं एक डैम्पर लगा हुआ है यहाँ पे हेडलाइट का जो स्टे है और जो ऊपर जो टी फॉग का जो ऊपर का प्लेट है, इसके बीच में एक गैप बन के रह जाता है। तो इस गैप की वजह से ये साउंड आता है। जब भी बाइक जर्क में जाता है ना, तो ये खट खट करके टकराता है और टकराने के बाद वो जर्क को एब्जॉर्ब नहीं करने के बजाय वो ऊपर नीचे मूव होता है और वो जर्क ट्रांसफ़र होता है इधर से उधर और वो नॉइज़ डेवलप होता है। तो ये नॉइज़ दो वजह से डेवलप होता है, एक तो ज़ोर से टकराने पे और दूसरा ये जो हेडलाइट स्टे है ये आपस में ही टकराता है। हेडलाइट स्टे और टी फॉग के बीच में गैप है, उसमें टकराता है क्योंकि वहाँ ऊपर से गैप है। ये देखिए ऐसे करके टकराता है। तो प्रॉब्लम यहीं से है। जिन लोगों को ये फ्रंट से साउंड आता है, पीछे इधर उधर कुछ नहीं करना है। आप इस वीडियो को देखें ध्यान से, आपको समझ में आ जाएगा क्या करना है बेसिकली। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो हमें पूरा गाड़ी का फ्रंट एंड खोलना पड़ेगा और उसके बाद कुछ चीज़ें ज़रूरत पड़ेंगी। तो इस गैप को फिल करने के लिए, इस गैप को बिना फिल किए हम इस प्रॉब्लम से निजात नहीं पा सकते हैं। नीचे में बिल्कुल ठीक है, कुछ नहीं करना है, सिर्फ ऊपर की तरफ कुछ चेंजेस करने हैं। तो आइए मैं आपको दिखाता हूँ कि इसको करेक्ट करने के लिए हमें क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो दोस्तों, इस गैप को फिल करने के लिए हमें कुछ ओरिंग की ज़रूरत पड़ेगी। वो ओरिंग्स मैं मार्केट से लेकर गया हूँ। 2-3 तरह का ओरिंग्स था, क्योंकि शुरू में आइडिया नहीं था तो इसलिए मैं 2 तरह के ले आया। लेकिन बेसिकली इसमें सेंटर में जो ओरिंग आप देख रहे हैं गोल वाला, यही फिट होगा। ये ओरिंग जो है हीरो होंडा स्प्लेंडर या CD 100 मोटरसाइकिल्स के टैपेट कवर का ओरिंग है। तो ये ओरिंग्स को हमें लगाना है प्राइमरीली इसमें। तो इसके लिए हमें फ्रंट का फॉक असेंबली, पूरा व्हील्स, सॉकर सब कुछ निकालना होगा बाहर और उसके बाद फिर ये ओरिंग डलेगी यहाँ बीच में। तो तो दोस्तों, एक चीज़ का ध्यान रखिए कि इस काम को करने के लिए किसी प्रोफेशनल की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप कभी ऐसा काम नहीं किए या खोले नहीं हैं या प्रो लेवल के आप DIY नहीं करते हैं, तो फिर बिल्कुल इसको अटेम्प्ट ना करें। किसी मैकेनिक के पास जाएं और उसको जा कर के बोल करके इसे करवा लें। सर्विस सेंटर वाले नो डाउट उसको नहीं करेंगे, इसीलिए उनके पास जाना बेकार है। किसी बाहर के वर्कशॉप में जा कर के इसको करवा लें। तो हमें टी फॉक निकालना होगा। प्राइमरी टी फॉक निकालने के लिए ये जो 2 एलेंकीज़ है, दो साइड में, चारों साइड 4 एलेंकीज़ 2 साइड में, ये खोलने पड़ेंगे और उसके बाद फिर हमारा टी फॉक बाहर आ जाएगा। तो प्रिसाइजली इस वीडियो को मैं शॉर्ट रखने के लिए वो सारा ओपनिंग एंड रिमूवल प्रोसेस आपको नहीं दिखा रहा हूँ और डायरेक्ट चलते हैं हम कि इसको इंस्टॉल कैसे करना है। तो एक बार फ़ोटो में आप देख लीजिए कि किस तरह से ये सारा कुछ बाहर निकल जाने के बाद होता है, ताकि कहीं ऐसा ना लगे कि बाहर से ही लग गया हो। तो मैंने सारा कुछ ओपन किया था, आप देख सकते हैं। अभी ये देखिए फ्रंट असेंबली पूरा निकाला हुआ है मैंने और व्हील्स भी बाहर निकल गया है। व्हील्स में ध्यान रखें कि सेंसर ज़रूर खोल लें। TPS सेंसर है, वो भी खोलना पड़ता है। ये रहा मेरा फ्रंट व्हील और इसको खोलने के बाद हम गैस्केट देखते हैं कैसा दिखता है। ये है रबर डैम्पर, जो कि आप देख सकते हैं ओरिजिनल है, गाड़ी से निकला है। ये कुछ इस तरह का दिखता है, ठीक है। और जो रबर डैम्पर्स हम इसमें चेंज करेंगे वो आपको दिखाते हैं पिक्चर में। तो ये टॉप पार्ट है रबर डैम्पर का और वो बॉटम पार्ट था। तो नया वाला रबर जो ओरिंग्स है, उसको लगाने के पहले हम उसको गर्म पानी में कुछ 10-15 मिनट भिगा लेंगे।
गर्म पानी में डालने से क्या होगा ना कि उसका मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर थोड़ा फ्लेक्सिबल हो जाएगा और जब हम उसको स्ट्रेच करेंगे तो वो टूटेगा नहीं। तो मुझे डर था कि कहीं टूट जाए, तो इसीलिए मैंने सेफ्टी के लिए 2-4 ले आया था वो ओरिंग्स। वो 4 ला के मैं रखा था, पानी में भिगा लिया और उसके बाद फिर वो थोड़ा गर्म पानी में 15 मिनट रखने के बाद उसको हम हल्का हल्का इलास्टिक करके, मतलब बाहर की तरफ खींच करके चारों साइड से बराबर, ऐसा नहीं कि एक ही साइड से पकड़ के खींच देना है, तो धीरे धीरे खींचते खींचते उसको फिर हम जो पुराना वाला ओरिंग है, जो पुराना वाला डैम्पर जो गाड़ी से निकला है, उसके पतले वाले एरिया में उसको फिट करेंगे। तो देखिए आप वीडियो में तो किस तरह से करते हैं। तो ये रहा ओरिजिनल वाला जो कि आप देख सकते हैं, और इसके पतले वाले एरिया से जिसका डायमीटर कम है उस साइड से हम इसको सेट कर, बड़े वाले एरिया के पास आकर के सेट हो जाए, तो इससे हम लोग को हाइट ज़्यादा मिल जाएगा और हाइट ज़्यादा मिलने के बाद वो जो कैप था वो फिल हो जाएगा ऑटोमेटिकली जब उसको हम वहाँ पर लगा देंगे। तो इस रबड़ को हम धीरे धीरे पुल करके उसमें सेट करेंगे। बहुत ज़्यादा पुल करने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा बहुत ही पुल करके और उस रबड़ को बेंड करके जब आप लगाएंगे तो ऑटोमेटिकली वो वहाँ पे सेट हो जाएगा। रबड़ कंपाउंड है, बहुत ज़्यादा ताकत की ज़रूरत नहीं है इसमें। ये देखिए इस तरह से ये लग जाएगा ओरिंग। पतले वाले हिस्से से पार करके इसको हम लगा दिए हैं, तो ये ओरिंग ऊपर में सेट हो गया है और मोटरसाइकिल के दोनों ही ऊपर के डैम्पर रबड़ में इसको इस तरह से लगा देना है। दैट विल सेट परफेक्टली, यू डोंट नीड टू डू मच मैन्युअलिटी ओवर हियर, वेरी सिंपली इट विल गेट फिटेड ओवर देयर एंड इट विल सेट ओवर देयर। तो अब हमको इसको वापस मोटरसाइकिल में लगा लेना है। जैसे निकाले थे ध्यान रखें उसी तरह से लगा लें, बिल्कुल भी इसका डायरेक्शन नहीं चेंज करना है। तो ये सिर्फ टॉप साइड के कवर्स में हमें करना है और इसको करके वापस से मोटरसाइकिल में एक्स्ट्रा ओरिंग्स देने के बाद वापस से हमें हेडलाइट स्टे को थोड़ा सा बाहर की तरफ निकालना है और उसमें उसको ध्यान रखें कि इसको बहुत ज़्यादा ना खींचे वरना वो टूट जाएगा वहाँ हेडलाइट के पास से। तो नाउ यू हैव टू इंस्टॉल बैक दोज डैम्पर्स विद एक्स्ट्रा ओरिंग्स। कुछ नहीं करना है इसमें, यू डोंट नीड टू पुट एनी ऑयल सील सॉरी एनी काइंड ऑफ रेजी बॉन्ड और एनीथिंग, जस्ट पुट इट डायरेक्टली, इट विल सिट नाइसली ओवर देयर एंड देन ये हो गया। एंड देन वी गॉट टू असेंबल बैक एवरीथिंग। जो कुछ भी हम लोगों ने खोला है उसको वापस से फिट कर देना है केयरफुली या करवा लेना है। और नीचे साइड में एक्स्ट्रा ओरिंग्स नहीं देना। वी डू नॉट नीड टू पुट एनी एक्स्ट्रा ओरिंग्स एट द बॉटम ऑफ द हेडलाइट स्टे बिकॉज इट विल मेक इट टू टाइट एंड एक्सेस टाइटनेस कैन डैमेज द रबर gaskets and ultimately the equation will become equal to 0। तो इसीलिए सिर्फ ऊपर साइड में देना है, उसके बाद फिर वापस सब कुछ सेंसर्स, डिस्क, व्हील सारा कुछ असेंबल कर लेना है, टाइटन एवरीथिंग प्रॉपरली एंड देन टेक योर बाइक टू टेस्ट राइड एंड द टेस्ट राइड रिजल्ट्स विल बी डेफिनेटली परफेक्ट। क्योंकि द रीज़न इज़ ये करने के बाद मैं बाइक को चलाया, बाइक को चलाने के बाद वो नॉइज़ पूरी तरह से गायब हो चुकी थी। So once we have put back everything in place, सारा wheels, टी प्लेट, शॉकर वगैरह सब कुछ लग गया है। Now the thing looks like this, as you can see कि the right end पे भी हमने वो लगा दिया है, बॉटम एंड जैसा का तैसा है, कुछ भी चेंजेस नहीं किए हैं। आप देख सकते हैं ऊपर में 2 O-रिंग्स दिख रहे हैं। अब ये हेडलाइट स्टे फर्म सेट किया हुआ है एकदम 2 रबर्स के दौरान। अब वो गैप फिल हो चुका है और कहीं भी किसी तरह का नॉइज़ नहीं आ रहा है। तो सेम चीज़ मैंने राइट साइड और लेफ़्ट साइड दोनों साइड किया कर रखा है। तो इसमें भी हमने वो लगा लिया है और ये फर्मली सेट किया हुआ है। अब किसी भी तरह का कोई साउंड नहीं है। टेस्ट रिजल्ट्स काफ़ी अच्छा था। वीडियो को मैं शॉर्ट रखने के लिए आप लोगों को बता दूं कि इसको आप बेहिचक करें, कोई दिक्कत नहीं है। और इसके बाद मैं 1000 किलोमीटर का राइड पे भी गया था, जैसा कि आपको पहले ही बताया हूँ। तो कहीं भी किसी तरह का कोई खटखट का कोई नॉइज़ नहीं है। बिल्कुल डेफिनेटली ये आइडिया एकदम परफेक्ट है और कोई दिक्कत नहीं है इसमें। आप लोग इसको ट्राई कर सकते हैं। दोस्तों आइए मैं आपको थोड़ी सी जानकारी दे दूँ एक चीज़ के बारे में। वो ये है कि ये O-रिंग्स कहाँ मिलेगा।
ये ओरिंग जैसा कि मैं पहले ही वीडियो की शुरुआत में बताया, प्राइमरली ये हीरो होंडा के किसी भी बाइक्स के टैपेट कवर का ओरिंग है। CD100 या ग्लैमर या स्प्लेंडर, उसका टैपेट कवर का ओरिंग है। ये आपको किसी भी शॉप में मिल जाएगा। आप अगर ओरिजिनल लेते हैं 12-13 रुपये का आता है, और अगर आफ्टर मार्केट लेते हैं वो 8 या 10 रुपये का आता है। तो इसको मिलने में कोई मुश्किल नहीं होगी, आपको किसी भी शॉप में, रिपेयर शॉप में मिल जाएगा, या फिर आप शोरूम से भी इसको कलेक्ट कर सकते हैं। तो कोई बहुत रेयर चीज़ नहीं है, आप इसको लेकर ट्राई कर सकते हैं। और मेक श्योर कि जब भी आप इसको ख़रीदें तो 2-4 पीस एक्स्ट्रा ही ख़रीद लें, क्योंकि हो सकता है कि वो खींचने वींचने के दरमियान ना वो टूट सकता है, गर्म करने के बावजूद भी। तो उस टाइम अगर टूट जाएगा तो फिर आपको वापस से दौड़ के जाना होगा, फिर जाकर शॉप से लेकर के आना होगा। तो इट्स वेल एंड गुड कि आप सेफ्टी पर्पज़ के लिए ऑन द सेफर साइड आप 1-2 एक्स्ट्रा लेके ही रख लें। ठीक है दोस्तों, तो इससे हुआ कि आपको कहीं दौड़ना नहीं पड़ेगा, आराम से आपका काम वहीं हो जाएगा। इनकेस टूटता भी हो तो आपके पास एक्स्ट्रा रहेगा। तो यही है इस ओरिंग में, और कुछ भी इसमें एक्स्ट्रा नहीं लगा है। हाँ, अगर आपके पास कोई और इससे बेहतर आइडिया है, वो ओरिंग्स उस मेजरमेंट के कुछ आपको बेटर और मिल जाते हैं, तो आप उसको भी लगाइए और उससे ही प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है। बेसिकली पर्पस आप समझ गए होंगे उस वीडियो के शुरुआत में ही, कि उस गैप को हमें किसी भी तरह से फिल करना है। वंस दैट गैप गेट्स फिल्ड यू वोंट बी हैविंग एनी इश्यूज। दैट नॉइज इज बेसिकली कमिंग फ्रॉम बाय द हिटिंग ऑफ द हेडलाइट स्टे एंड द टी फॉग। तो वो सेट हो जाने के बाद आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो दोस्तों ये चीज़ आप ट्राई कर सकते हैं, और आप लोगों को इससे वो खटाक खटाक वाली नॉइज़ से निजात मिल जाएगा। कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, वो नॉइज़ दोबारा से नहीं आएगी और एकदम परफेक्ट हो जाएगा। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर हेल्पफुल रहा है तो ज़रूर इसको लाइक करें और अपने दोस्तों से शेयर भी करें जिन्हें ये प्रॉब्लम है, या जो थंडरबर्ड चलाते हैं, ताकि उन्हें भी इस वीडियो से कुछ हेल्प मिले। और अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब भी कर लें, कुछ इस तरह के टेक्निकल वीडियोस पाने के लिए और रिलेटेड वीडियोस पाने के लिए। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट व्लॉग में। टेक केयर, बाय बाय। और हाँ, डेफिनेटली अपने जो ट्रायल एंड रिज़ल्ट्स जो होते हैं, आफ्टर वंस यू ट्राई ऑल दोस थिंग्स, लेट मी नो इन कमेंट सेक्शन कि आपको क्या रिज़ल्ट मिला इस चीज़ का, क्या फीडबैक मिला आपको ये इंस्टॉल करने के बाद। तो ज़रूर कमेंट में लिखें हमें। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू वंस अगेन, टेक केयर, बाय बाय।